तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme 13 Plus 5G फ़ोन के साउंड को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका Realme 13 Plus 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और भी एक इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, 2 सेटिंग मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपके फ़ोन में कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यदि आप Realme 13 Plus 5G का फ़ोन यूज करते होंगे तो इसके लिए आपको आना पड़ेगा फ़ोन के सेटिंग में। तो चलिए सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद आपको सबसे पहले सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन सर्च कर देते हैं। डेवलपर ऑप्शन में अब आपको इंटर कर देना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन है इनेबल करने आता है तो सेटिंग में जाने के बाद अबाउट डिवाइस में जाना है। देन वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम सेटिंग दिखाई देगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन करते ही आपका स्पीकर फटा हो चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। आपको सर्विस सेंटर पर ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो पहला सेटिंग करने के बाद आपको बैक आना है। दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। यहाँ पर दोबारा आपको सर्च में लिखना है मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो लिख देते हैं। मोनो ऑडियो कैसे लिखा जाता है बगल में स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको एक सेटिंग दिखाई देगा मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बंद होगा, यह सेटिंग आपको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका Realme 13 Plus 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यही आपको 2 इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। यह सेटिंग कर देंगे तो आपका स्पीकर से बहुत ही फास्ट आवाज़ देगा। आपका आवाज़ नहीं आ रहा होगा तो ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।